ਇੱਟ ਲੱਗੀ ਹੈ ਕਿ ਰਾਊਂਡ ਦਾ ਅਰਥ ਇਕੁਏਟਰ 8 ਫੁੱਟ ਚੌੜੀ ਸੜਕ ਅਸੀਂ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਤੇ 4 ਇੰਚ ਮੋਟੀ। ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਪੰਜਸ਼ੀਲ ਸਮਝੌਤਾ ਹੋਇਆ। ਪੰਡਿਤ ਨਹਿਰੂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਹਮਰੁਤਬਾ ਚੀਨ ਦੇ ਉਸ ਸਮੇਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁਖੀ ਸੀ ਚਾਓ ਐਨ ਲਾਈ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ, ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਤੱਕ ਭਾਰਤ ਦੇ ਚੀਨ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਾਂ ਦਾ ਆਧਾਰ ਹੈ। 1948 ਤੋਂ 1963 ਤੱਕ ਪੰਡਿਤ ਜਵਾਹਰ ਲਾਲ ਨਹਿਰੂ 13 ਵਾਰੀ ਨੰਗਲ ਆਏ। ਜਿਹੜੀ ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਇੰਜਨ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਇਹ ਇੰਜਨ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੁਣ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਇਸ ਗੱਲੋਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋਏ ਕਿ ਉਦੋਂ ਦਾ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਇੰਜਨ ਹਜੇ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਔਰ 1948 ਤੋਂ 1963 ਤੱਕ ਡੈਮ ਦਾ ਕੰਮ ਚੱਲਿਆ ਤੇ ਸਾਰੀ ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ ਇਸ ਟ੍ਰੇਨ 'ਚ ਹੀ ਜਾਂਦਾ ਰਿਹਾ ਤੇ 13,000 ਜਿਹੜੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਹੈ ਇਹ ਟ੍ਰੇਨ 'ਚ ਜਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਸ਼ਿਫਟਾਂ 'ਚ। ਭਾਖੜਾ ਡੈਮ ਜਿਸਨੇ ਰਾਸ਼ਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰੀ ਕ੍ਰਾਂਤੀ ਦਾ ਸੁਪਨਾ ਸਾਕਾਰ ਕੀਤਾ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਊਰਜਾ ਦਾ ਮੰਦਰ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਭਾਰਤ ਦੀ ਰੀੜ ਦੀ ਹੱਡੀ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਇਹ ਡੈਮ ਉਸ ਵੇਲੇ ਏਸ਼ੀਆ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਡੈਮ ਸੀ। ਵਿਰਾਸਤਨਾਮਾ 'ਚ ਅੱਜ ਵਾਰੀ ਭਾਖੜਾ ਡੈਮ ਦੀ। ਸਾਲ 1962 ਜਦੋਂ ਭਾਰਤ ਦਾ ਆਜ਼ਾਦੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਸੁਪਨਾ ਸਾਕਾਰ ਹੋਇਆ। ਇਹ ਸੁਪਨਾ ਸੀ ਭਾਖੜਾ ਡੈਮ ਦੇ ਨਿਰਮਾਣ ਦਾ ਪੂਰਾ ਹੋਣਾ। ₹283.90 ਕਰੋੜ ਦੀ ਲਾਗਤ ਨਾਲ 1962 'ਚ ਤਿਆਰ ਹੋਇਆ ਭਾਖੜਾ ਬੰਨ ਉਸ ਵੇਲੇ ਏਸ਼ੀਆ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਉੱਚਾ ਅਤੇ ਵਿਸ਼ਵ ਦਾ ਦੂਸਰੇ ਨੰਬਰ ਦਾ ਬੰਨ ਸੀ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਵਾਹਰ ਲਾਲ ਨਹਿਰੂ ਨੇ ਰਾਸ਼ਟਰ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਕੀਤਾ। ਹਿਮਾਚਲ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਬਿਲਾਸਪੁਰ 'ਚ ਸਥਿਤ ਭਾਖੜਾ ਡੈਮ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਵਿਚਾਰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਰ ਲੂਇਸ ਡੈਨੇ ਦੇ ਮਨ 'ਚ ਆਇਆ, ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ 8 ਨਵੰਬਰ 1908 'ਚ ਸਰਕਾਰ ਸਾਹਮਣੇ ਲਿਆਂਦਾ ਤੇ ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਰਿਪੋਰਟ 1919 'ਚ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਪਹਿਲਾਂ ਮਹਾਂ ਪੰਜਾਬ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਪੰਜਾਬ, ਹਰਿਆਣਾ ਔਰ ਹਿਮਾਚਲ ਐਗਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਇਆ ਵਾ ਅਤੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਇੱਥੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮਹਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਗਵਰਨਰ ਸੀ ਸਰ ਲੂਇਸ ਡੈਨ ਸੀ, ਉਹ ਸ਼ਿਮਲਾ ਤੋਂ ਹੁੰਦੇ ਹੋਏ ਥਰੂ ਬਿਲਾਸਪੁਰ ਇੱਧਰ ਆ ਰਹੇ ਸੀ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਈਡੀਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੀਗਾ ਇਹ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਾਈਟ ਹੈ ਇੱਥੇ ਮਤਲਬ ਡੈਮ ਦੇ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਬੜਾ ਉਪਯੁਕਤ ਸਥਾਨ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਡੈਮ ਕੰਸਟਰਕਟ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ 1916 ਤੋਂ ਆਨਵਰਡ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਰਵੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀਗਾ। ਕਮੇਟੀਆਂ ਬਣ ਗਈਆਂ ਸੀਗਾ ਇਹਨੇ ਡੈਮ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਹਾਈਟ 'ਤੇ ਡੈਮ ਬਣਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਦਾ ਕੰਮ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਟਾਰਟ ਹੋਇਆ ਸੀ, 1948 'ਚੋਂ ਡੈਮ ਦਾ ਕੰਮ ਜਿਹੜਾ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਅਤੇ 1963 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਕੰਪਲੀਸ਼ਨ ਹੋ ਗਈ ਸੀ। 1920 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 1938 ਤੱਕ ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਵੱਖ ਵੱਖ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਰਵੇਖਣ ਹੋਏ ਅਤੇ 1939 ਤੋਂ 1942 ਤੱਕ ਇਸ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਸੰਬੰਧੀ ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ। ਸ਼ੁਰੂ 'ਚ ਇਸ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਦਾ ਉਦੇਸ਼ ਸਿਰਫ ਸਿੰਚਾਈ ਲਈ ਪਾਣੀ ਇਕੱਠਾ ਕਰਨਾ ਸੀ ਅਤੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਵਿੱਚ ਭਾਖੜਾ ਬੰਨ, ਅੱਪਰ ਸਰਹਿੰਦ ਨਹਿਰ, ਹੇਠਲੀ ਸਰਹਿੰਦ ਨਹਿਰ ਅਤੇ ਪੱਛਮੀ ਯਮੁਨਾ ਨਹਿਰ ਦਾ ਵਿਸਥਾਰ ਸ਼ਾਮਲ ਸੀ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਪ੍ਰਸਤਾਵਿਤ ਭਾਖੜਾ ਬੰਨ ਦੀ ਉਚਾਈ 395 ਫੁੱਟ ਹੋਣੀ ਸੀ ਅਤੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ 2.58 ਮਿਲੀਅਨ ਏਕੜ ਫੁੱਟ ਪਾਣੀ ਭੰਡਾਰਨ ਦੀ ਵਿਵਸਥਾ ਹੋਣੀ ਸੀ। 22 ਅਕਤੂਬਰ 1963 ਨੂੰ ਨੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਡੈਡੀਕੇਟ ਕੀਤਾ ਸੀ ਪੰਡਿਤ ਜਵਾਹਰ ਲਾਲ ਨਹਿਰੂ ਨੇ ਅਤੇ ਡਿਊਰਿੰਗ ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਨਹਿਰੂ ਜੀ ਨੇ ਇੱਥੇ 13 ਟਾਈਮ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਮੇਨ ਡ੍ਰੀਮ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਸੀ। ਮਤਲਬ ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਗ੍ਰੀਨ ਰੈਵੋਲਿਊਸ਼ਨ ਆਇਆ, ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਹੋਈ, ਇੰਡਸਟਰੀਅਲ ਗਰੋਥ ਹੋਈ, ਮਤਲਬ ਇਸ ਏਰੀਏ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਹੋਈ, ਜਿਹੜਾ ਨੰਗਲ NFL ਜਿਹੜਾ ਪਲਾਂਟ ਲੱਗਿਆ ਉਹ ਵੀ ਇਹਦੀ ਉਹੀ ਦੇਣ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਬਿਜਲੀ ਜਿਹੜੀ ਬਣੀ ਉਹ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਯੂਟੀਲਾਈਜ਼ ਕੀਤੀ। ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਸਰ 1415 ਮੈਗਾਵਾਟ ਜਿਹੜੀ ਹੁਣ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਸਿਟੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਹੁਣ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਹਿਲਾਂ 1325 ਮੈਗਾਵਾਟ ਸਰ ਚੱਲਦੀ ਪਈ ਸੀਗੀ ਅਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਲੈਫਟ ਪਾਵਰ ਪਲਾਂਟ ਦੀ ਜਿਹੜੀ 108 ਮੈਗਾਵਾਟ ਤੋਂ 126 ਮੈਗਾਵਾਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ, 3 ਮਸ਼ੀਨ ਅਸੀਂ ਅਪਗ੍ਰੇਡ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਬਾਕੀ 2 ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਾਲੇ ਅਪਗ੍ਰੇਡ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ। ਸਾਲ 1944 ਵਿੱਚ ਡਾਕਟਰ JL ਸੈਵੇਜ, ਜੋ ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਬਿਊਰੋ ਆਫ ਰੈਕਲੇਮੇਸ਼ਨ ਦੇ ਚੀਫ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਸਨ,
उन्होंने 1600 फुट उचाई तक पानी भंडारण की समर्था वाला डैम बनाने का सुझाव दिता। यूएसए की अंतरराष्ट्रीय डेनवर नाम की कंपनी ने यह उचाई 1580 फुट रखने की तजवीज़ रखी, जिसका मुख्य कारण यह सी कि उचाई वधाउण कारण राजा बिलासपुर के महल और कुछ मंदिर डैम की झील में डुबते सन। राजा बिलासपुर ने इस संबंधी इतराज़ जाहिर किया। आज़ादी तो बाद देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहर लाल नहरू के इस मामले में निजी तौर पर दखल देने तो बाद बिलासपुर के राजा ने अपने इतराज़ा वापस लिया ते डैम के पानी का वध तो वध पद्धर 1680 फुट तक रखा गया। साडे देश की वंड हुई है, 80% जिहड़ा इरीगेशन सिस्टम जिहड़ा डिवेलप होया सी ओह पाकिस्तान च चला गया सीगा, ते केवल 20% जिहड़ा ओह डिवेलपमेंट जिहड़ी साडे इंडिया दे हिस्से च आई सी। तो इमीजिएटली साडी एक रिक्वायरमेंट सी कि असी अपना, क्योंकि एग्रीकल्चर बेस्ड कंट्री साडा सीगा ते साडे लई नहरां दा निर्माण होना जरूरी सी तां जो इस इलाके नूं जिहड़ा खुशहाल कीता जावे। तो उहदे अकॉर्डिंगली जिहड़ा साडा भाखड़ा डैम दा निर्माण जिहड़ा आजादी तो बाद इमीजिएटली जिहड़ा 1948 दे विच शुरू होया ते 1963 दे विच भाखड़ा डैम पूरा होया। लेकिन इस तो भी पहला भाखड़ा डैम बन तो पहला जिहड़ा लंगल डैम जिहड़ा बनो बनाया गया, जिहड़ा कि उत्थों नहर साडी 1954 दे विच चल पई सीगी, ते 1954 तो यह नहर जिहड़ी आ लगातार अज तक कंटीन्यूअसली चल रही है, जिहदे थ्रू असी पंजाब हरियाणा राजस्थान नूं दिल्ली नूं चंडीगढ़ नूं ये सारे असी ड्रिंकिंग ते इरीगेशन जिहड़ी रिक्वायरमेंट पूरी करदे आ पावर जनरेशन दे नाल नाल। ते उस तो बाद जो ये 54 तो ये चीज़ा चल गई, साढ़े गंगूवाल ते कोटला पावर हाउस भी सके उत्थों बिजली की प्रोडक्शन हुई नहरां दे उत्तों, फिर वो साडा भाखड़ा डैम दे विच वी उहदी वरतों हुई है ते साडा डैम जिहड़ा 63 दे विच ये बन गया सीगा। इहदे विच दो पावर हाउस हैगे आ जिहदे विच लैफ्ट पावर हाउस ते राइट पावर हाउस है। तो इनिशियल पहला जिहड़ी कपैसिटी एक टरबाइन की जिहड़ी 90 मेगावाट की सीगी लैफ्ट पावर हाउस के, जिहनूं कि अपग्रेड करके हुण जिहड़ी आ उह 126 मेगावाट तक लै गए हैगे आ। इस तरह राइट पावर हाउस के जी इनिशियल टरबाइन जी सी 108 मेगावाट की सी, वह भी हूँ असी अपग्रेड करके जी 157 मेगावाट से हो गया। यह काम जिहड़ा चीफ इंजीनियर जनरेशन वालों किया जाता। जे असी पानी की गल करिए भाखड़ा डैम जो नहीं सीगा तो एक नैचुरल फ्लड्स आते पूरे इलाके के जोड़े हड़ आ जाते थे, तो साडा वो पानी जिहड़ा बरसात के पानी आता से उन्होंने स्टोर करना बहुत जरूरी सीगा। ये जिहड़े डैम बने आ एक लार्ज स्टोरेज रिजर्वायर डैम ने जिन्हां दी जिहड़ी आ टोटल जिहड़ी कपैसिटी है जिहड़ी 7 BCM तो भी ज़्यादा आ, ते 5.65 BCM जिहड़ी लाइव कपैसिटी हैगी आ जिहड़ा कि असी यूजफुल स्टोरेज कह सकते हैं। इहदे नाल असी सारा साल जिहड़ा वाटर मैनेजमेंट करते हैं, क्योंकि इहदा कुछ कैचमेंट एरिया जिहड़ा हैगा वह कोई बर्फ खुरके भी पानी आ रहा, बरसातों के 4 महीने उस भी पानी आ रहा, असी उहनू स्टोर करते हैं, तो बाकी के जड़े साल के जड़े ड्राई महीने होंगे वो आप स्टेटा की जी इरीगेशन के पावर रिक्वायरमेंट असी यह पूरी करते हैं। 1948 तो 1951 दौरान इस प्रोजैक्ट को पास किया गया। पंजाब के लोक निर्माण विभाग की सिंचाई शाखा और अंतरराष्ट्रीय कंपनी INC USA 14 नवंबर 1948 में हुए समझौते अनुसार इस प्रोजैक्ट संबंधी दस्तावेज और डिजाइन समेत दिशा निर्देश कंपनी को सौंपे गए। अप्रैल 1952 एम हार्वे स्लोकम अमरीका तो अपने तकनीकी माहिरां अते इंजीनियरां दी टीम नाल आए ते इस प्रोजैक्ट का काम शुरू करवाया। इस प्रोजैक्ट के निरीक्षण अते प्रगति संबंधी भाखड़ा नियंत्रण बोर्ड का गठन किया गया, जिस विच केंद्र सरकार, पंजाब सरकार, राजस्थान ते पैप्सू के प्रतिनिधि शामिल सन। भाखड़ा डैम के निर्माण में लगे हुए सारे मुख्य इंजीनियरां नूं मैंबर अते संयुक्त सकत्तर वित्त मंत्रालय भारत सरकार नूं मैंबर बनाया गया सी। 18 नवंबर 1955 नूं प्रधानमंत्री पंडित जवाहर लाल नहरू ने कंक्रीट की पहली टोकरी पा के प्रोजैक्ट के निर्माण कार्य की शुरुआत की। डैम की उसारी लई वख वख मशीनरी तो इलावा लगभग 13,000 कामे 300 इंजीनियर 30 अमरीकन माहर लगाए गए जिन्होंने दिन रात काम किया। भाखड़ा बंध के निर्माण में वरती गई सीमेंट कंक्रीट की मात्रा धरती के भू मध रेखा से 2.44 मीटर
चौड़ी सड़क बनाउण दे विच समर्थ सी। इस दे निर्माण विच कुल 1,00,000 टन सरिये दा इस्तेमाल किया गया। इंजीनियरां दी तकनीक दा ही कमाल है कि भाखड़ा बन विच लचकता रखी गई है, जिस दे नाल पानी दा पद्धर 1680 फुट पहुँचण ते भाखड़ा बन 2 इंच तक झुकण दी समर्था रखदा है। ते पानी दा पद्धर घटण तों बाद डैम अपनी पहलां वाली स्थिति विच आ जांदा है। डैम दे विच जिहड़ा ना ए एनी कंक्रीट लगी है कि राउंड दा अर्थिकेटर 8 फुट चौड़ी सड़क असी बना सकते हैं ते 4 इंच मोटी। ते इहदे च डैम दे पूरे स्ट्रक्चर दे विच जिहड़ी टोटल नैटवर्क ऑफ जिहड़ी गैलीज ने 46 गैलीज ने, 5 किलोमीटर दा एरिया पैंदा जे असी वैसे घूमना होवे। डैम दे उहदे च पूरे जिहड़े हैगा साडे कोल 16 इरीगेशन आउटलेट्स ने, 4 फ्लडगेट्स ने ते 2 एलीवेटर्स ने मोड ऑफ कन्वे जिहनूं आपां कहिंदे आ थले जाण वास्ते गैली दे विच डैम दे बॉडी दे विच जाण वास्ते। ते इहदी जिहड़ी सी लैवल तों जिहड़ी इहदी हाइट है 740 फिट है। अदरवाइज़ इहदी जिहड़ी हाइट ऑफ द डैम इज़ टोटल कंसिडर करदे आ 1700 फिट कंसिडर करदे आ। गर्मियां दे मौसम विच मान सरोवर झील अते रस्ते दी बर्फ दा पिघलिया होया पानी अते बारिश दी रुत विच कैचमेंट एरिया तों आउण वाला वर्खा दा पानी बन विच इकट्ठा कीता जांदा है। इस बन विच 50 तों 60% पानी बर्फ दे पिघलण कारण आउंदा है ते बाकी बारिश तों। झील विच 1680 फुट तक 93,400 कण मीटर पानी इकट्ठा कीता जांदा है। इस झील तों पंजाब, हरियाणा अते राजस्थान दी 65,00,000 हेक्टेयर भूमि दी सिंचाई हुंदी है। भाखड़ा बन तों पंजाब, हरियाणा, पछमी राजस्थान, चंडीगढ़ अते दिल्ली दे मुख शहरां दे लई पीण दे पानी दी पूर्ति कीती जांदी है। भाखड़ा डैम तों बाद नंगल डैम बनाया गया, जिस विच भाखड़ा डैम तों आउण वाले पानी नूं रोक के अगे वख-वख नहरां विच छड्डिया जांदा है। ਭਾਖੜਾ ਡੈਮ ਦੇ ਨਿਰਮਾਣ ਸਮੇਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਪੰਡਿਤ ਜਵਾਹਰ ਲਾਲ ਨਹਿਰੂ 13 ਵਾਰ ਦੇ ਕਰੀਬ ਇਸ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਦਾ ਜਾਇਜ਼ਾ ਲੈਣ ਦੇ ਲਈ ਨੰਗਲ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਪਹੁੰਚੇ ਅਤੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦੀਆਂ ਕਈ ਯਾਦਾਂ ਇਹ ਸ਼ਹਿਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮੋਈ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਹੈ ਸਤਲੁਜ ਦਰਿਆ ਦੇ ਕੰਢੇ 'ਤੇ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਗਲਾਸ ਹਾਊਸ। ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਥੇ ਹੀ ਪੰਡਿਤ ਜਵਾਹਰ ਲਾਲ ਨਹਿਰੂ ਦੀ ਚੀਨ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਧੀ ਹੋਈ ਸੀ। ਭਾਖੜਾ ਬੰਨ ਦੀ ਉਚਾਈ ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚ ਸਥਿਤ ਕੁਤਬ ਮੀਨਾਰ ਦੀ ਉਚਾਈ ਤੋਂ 3 ਗੁਣਾ ਵੱਧ ਹੈ। ਦੇਸ਼ ਭਰ ਤੋਂ ਸੈਲਾਨੀਆਂ ਲਈ ਇਹ ਥਾਂ ਪਹਿਲੀ ਪਸੰਦ ਬਣਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਹਰ ਸਾਲ ਅੰਦਾਜ਼ਨ 5,00,000 ਸੈਲਾਨੀ ਇਸ ਬੰਨ ਨੂੰ ਵੇਖਣ ਲਈ ਪਹੁੰਚਦੇ ਹਨ। ਸੁਰੱਖਿਆ ਕਾਰਨਾਂ ਕਰਕੇ ਡੈਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਣ ਦੀ ਸਖ਼ਤ ਮਨਾਹੀ ਹੈ। ਡੈਮ ਨੂੰ ਵੇਖਣ ਦੇ ਲਈ ਰੋਜ਼ਾਨਾ 8 ਵਜੇ ਤੋਂ ਦੁਪਹਿਰ 3 ਵਜੇ ਤੱਕ ਸਥਾਨਕ ਲੋਕ ਸੰਪਰਕ ਵਿਭਾਗ ਵੱਲੋਂ ਪਾਸ ਬਣਾਏ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਸੈਲਾਨੀ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਅਰਾਊਂਡ 4 ਤੋਂ 5 ਲੱਖ ਦੇ ਮਤਲਬ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨਾ ਇੱਕ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਇੰਨੇ ਟੂਰਿਸਟ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਥੇ ਪਬਲਿਕ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਆਫਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਜੀ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਪਰਮਿਟ ਇਸ਼ੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਸ ਪਰਮਿਟ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਵੇਰੇ 8 ਵਜੇ ਸਾਡਾ ਆਫਿਸ ਜਿਹੜਾ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ 3:20 ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਪਰਮਿਟ ਇਸ਼ੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਜਿਹੜਾ ਪਰਮਿਟ ਅਸੀਂ ਇਸ਼ੂ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਵਿਜ਼ਟਰ ਜਿਹੜੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਅਪ ਟੂ ਸਨਸੈੱਟ ਤੱਕ ਵਾਪਸ ਇੱਥੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਅਲਾਓ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਆਉਣ ਤੱਕ। ਨਹੀਂ ਫੀਸ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਫਰੀ ਆਫ ਕੋਸਟ ਹੈ ਇਹ। ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ NRIs ਨੇ ਉਹ ਇਸ ਏਰੀਆ 'ਚ ਅਲਾਊਡ ਨਹੀਂ ਨੇ, ਬਾਹਰੋਂ ਦੇਖਣ ਦੀ ਹੀ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਇੱਥੋਂ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਜਿਹੜੀ ਇਨਰ ਪੋਰਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ 2017 ਤੋਂ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਦੇ ਕੁਛ ਰੀਜ਼ਨ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਬੰਦ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਉਹਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗਾਈਡਲਾਈਨਸ ਹੈ ਉਹ ਸੈਂਟਰ ਗੌਰਮੈਂਟ ਤੋਂ ਹੀ ਜਿੱਦਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ, ਉਹਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗਲੀ ਇਹ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਨਰ ਪੋਰਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਅਲਾਓ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਨੰਗਲ ਸ਼ਹਿਰ ਨੂੰ ਸੈਰਗਾਹ ਬਣਾਉਣਾ ਸੌਖਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀਆਂ 85% ਸੜਕਾਂ, ਵਪਾਰਕ ਇਮਾਰਤਾਂ, ਜ਼ਮੀਨ, ਰਿਹਾਇਸ਼ੀ ਇਮਾਰਤਾਂ, ਨਹਿਰਾਂ ਅਤੇ ਝੀਲ ਦੇ ਕੰਢੇ ਆਦਿ ਊਰਜਾ ਮੰਤਰਾਲਾ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਅਧੀਨ ਹਨ ਅਤੇ ਊਰਜਾ ਮੰਤਰਾਲਾ ਹੀ ਭਾਖੜਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਬੋਰਡ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਬੋਰਡ 'ਚ ਹਿੱਸੇਦਾਰੀ ਵਾਲੇ ਰਾਜਾਂ ਦੀ ਸਹਿਮਤੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਨੇੜਲੇ ਭਵਿੱਖ 'ਚ CISF ਸੰਭਾਲੇਗੀ। ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਅਪ ਟੂ ਬਰਮਲਾ ਚੈੱਕ ਪੋਸਟ ਤੱਕ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਦੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਨੈਕਸਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਜਿੱਥੇ ਹਿਮਾਚਲ ਦਾ ਏਰੀਆ ਸਟਾਰਟ ਹੁੰਦਾ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਹਿਮਾਚਲ ਦੀ IRB ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇੰਸਟਾਲ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਉੱਥੇ, ਉਹ ਇੰਪੋਜ਼ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ।
इतिहासक शीशा घर जिथे 28 अप्रैल 1954 नूं चीन के चाओ एनली ते भारत के प्रधानमंत्री जवाहर लाल नहरू के विचाले पंचशील समझौता होया। दरिया के जिस रमणीक कंढे ते यह समझौता होया वह थां अज भी उस तरह संभाल के रखी हुई है। जिहड़ा यह गलास हाउस है बहुत विलक्षण और छोटा गलास हाउस है, पर इत्थे बहुत वड्डा इतिहासिक पंचशील समझौता होया। पंडित नहरू ने अपने हम रुतबा चीन के उस समय के जिहड़े मुखी सी चाओ एन लाई के नाल इत्थे गलबात की 28 अप्रैल 1954 ते उहदे विच फिर पंचशील समझौता होया जिहड़ा हुण तक भारत के चीन नाल संबंधां दा आधार है। जदों चीन का समान की होली भी फूकी जाती है या जलाई जाती है उदों ग्राउंड रियलिटी यह होंदी है कि उदों भी करोड़ों डॉलर का साडा व्यापार हो रहा होंदा है, क्योंकि मेडिकल साजो समान चाइना डोर होर तो होर दिवाली ते जगन वाली लड़ियाँ तो होर बहुत सारिया चीज़ा शिप्स का समान बहुत सारे लिए असी चाइना पर निर्भर है तो चाइना साढ़े तो वक् वक् चीज़ा लैंदा है। वो साडा एक फाउंडेशन है जिहदे नाल व्यापार भी वध्या ते वो पंचशील समझौते दे विच असी एक दूजे की जिहड़ी टैरिटरी है उहदे च दखल नहीं देना और एक दूजे की प्रभुसत्ता का सन्मान करना है। जिहड़ी साडी सरहदी कोई साडी प्रॉब्लम है उहनू बैठ के गल करनी है, चाहे गलवान वैली च भी जो साडे सैनिक शहीद होए या लंबा समा डॉलकाम च भी साडे टकरा रहा उदों भी ये लगता सी कि पता नहीं हमला हो जाएगा नहीं होएगा, क्योंकि फाउंडेशन बड़ी मजबूत है, क्योंकि ये चाइना नाल साडे संबंधां दा अधिकार जिहड़ा हैगा आधार है ये समझौता जिहड़ा इत्थे होया। पाखड़ा डैम के निर्माण समय जवाहर लाल नहरू 13 वार नंगल आए। सतलुज सदन जिथे पंचशील समझौता होया उत्थे यो कमरा भी उसी तरह सुरक्षित है जिथे प्रधानमंत्री रुके सन, पर इसनू आम सैलानियों लई बंद किया होया है। सतलुज सदन जिहड़ा है थोड़ी थोड़ी नवीनीकरण इहदा पाखड़ा ब्यास प्रबंध बोर्ड ने किया है, पर नवीनीकरण करदिआं पाखड़ा ब्यास प्रबंध बोर्ड ने इस गल दा ध्यान रख्या कि नवीनीकरण किया जाए मुरम्मत की जाए पर जिहड़ा मूल ढांचा है उहदे नाल छेड़छाड़ ना की जाए। जिदा पंडित जी का समान है, क्रॉकरी है, रेडियो है, कुर्सी है, वह पंडित जवाहर लाल नहरू का ठीक उदा ही पिया, क्योंकि 1948 से 1963 तक पाखड़ा डैम का निर्माण चलता रहा। और यह भी कमाल की गल है नंगल दे विच ही है, मेरा ख्याल कि किसी प्रधानमंत्री ने 13 वारी किसी शहर का विजिट किया हो 1948 से 1963 तक पंडित जवाहर लाल नहरू 13 वारी नंगल आए और इतने सतलुज सदन च ही रुकते होंगे। जनवरी 2020 रामसर ईरान संधि तहत नंगल डैम जलगा अंतरराष्ट्री जलगा ऐलानिया गया। हर वरे इतने हजारा प्रवासी पंछी आते हैं। हुण तुहानू सैर करवाउंदे आ एक ऐसी रेल ते जिसते ना तो कोई टिकट लगती है, ना ही कोई चैकर चैक करता है, तो ना ही कोई भिखारी भीख मंगता नज़र आएगा। पाखड़ा डैम की उसारी वेले भी इस रेल की अहम भूमिका रही, तो सब तो वड्डी गल ए कि इसका प्रबंध इंडियन रेलवे कोल ना होके पाखड़ा मैनेजमेंट कोल सीधे तौर पर है। पंजाब च नंगल ते हिमाचल प्रदेश च पाखड़ा डैम विचाले चलण वाली अपनी किस्म दी अनोखी रेल, जिस विच यात्रा करन लई कोई पैसा खर्च नहीं करना पैंदा, जिस दी ना तां कोई टिकट है, ना ही कोई मंगता ते ना ही कोई टिकट चैकर। 1948 च आरंभ होण वाली इस निक्की रेल दा पाखड़ा डैम दे इतिहास च इक विशेष स्थान है। पाखड़ा डैम दे निर्माण समय इस रेल गड्डी नूं मजदूरां ते समान दी ढुआई लई शुरू कीता गया ते अज इस रेल गड्डी च पाखड़ा डैम च काम करदे सरकारी मुलाजम, सैलानी अते राज पैंदे पिंडां दे वसनीक सफर करदे हन। रस्ते च पैंदे पिंडां दे लोकां लई इह रेल वरदान है। इह लोक बिना पैसा खर्चियां यात्रा ही नहीं करदे, सगों समान दी ढुआई लई वी इसे रेल गड्डी ते ही निर्भर हन। नंगल तो सवेरे 7 बजे अते बाद दोपहर 3 बजे चलण वाली इस रेल दे 5 स्टॉप हन। हिंदुस्तान दी इह बड़ी विलक्षण ट्रेन है, क्योंकि पंडित जवाहर लाल नहरू इत्थे 13 वारी पाखड़ा विजिट करन आए, देखण आए, निरीक्षण करन आए, तो यही एक लाइफ लाइन सी उस समय नंगल दी, जिहड़ी नंगल तो पाखड़ा डैम तक मजदूरां नूं समान नूं ते होर मशीनरी ते स्थानक लोकां नूं लै के जांदी सी। और 1948 से 1963 तक डैम दा काम चलिया ते सारी मशीनरी सारा समान
इस ट्रेन च ही जाता रहा। और कमाल की गल है कि अजकल तो ट्रेन दे चार पांच बोगियां ही है, उदों ट्रेन दियां बोगियां बहुत ज़्यादा हुंदियां सी। और तुसी यकीन करोगे कि 1948 तो 1963 तक 13,000 मजदूरों ने, 300 भारतीय इंजीनियर ने, 30 विदेशी माहरां ने इंजीनियर सलोकम MH सलोकम की अगवाई दिन रात काम किया। तो 13,000 जिहड़े मजदूर है ये ट्रेन च जाते हुंदे सी शिफ्टां च, हज़ारां मजदूर एक वारी शिफ्ट च जाते सी फिर आते सी। और उदों ट्रेन दे विच एक डब्बा हुंदा सीगा जिस दे विच बाबा बालक नाथ दा जाप करदे लोग जांदे सी, एक च पुरातन साखियां पढ़दे जांदे सी, ते एक डब्बे च नास्तिक लोग हुंदे सी जिहड़े ताश खेड़दे जांदे सी ते बीड़ी सिगरट पींदे जांदे सी। जिहड़े धार्मिक बंदे सी अपने डब्बियां च, उहदा मूल कारण इह है कि इह नहीं सी पता हुंदा शाम नूं डैम तों आना कि नहीं आना, क्योंकि जिस वेले भाखड़ा डैम दा निर्माण होया सेफ्टी हैट तक नहीं इंडिया च हुंदा सी, इह पता नहीं सी हुंदा वी रात नूं मुड़ना है कि नहीं मुड़ना। ते भाखड़ा निर्माण करदे आ 300 तो वध मजदूर शहीद होए ते उन्हां स्मारक भी डैम ते बनिया होया। सो ये ट्रेन दा विलखण इतिहास है और अज भी ये ट्रेन फ्री ट्रेन चलती है, कदे भी ये भयानक दुर्घटना का शिकार नहीं हुई। और सिर्फ रेजरवेशन विरोधी अंदोलन सी जदों VP सिंह दे टाइम उदों इहनूं रोकिया सी बिना नुकसान पहुँचाए स्टूडेंट्स। ये रेल गड्डी गार्ड की हरी झंडी नाल कट ते चालक की मर्जी नाल ज़्यादा चलती है। चालक अपने अगे लगे हुए विशेष किस्म के शीशिया चो सामने देखता है ते जदों उसनू विश्वास हो जाए कि सब ठीक है तद ही वह गड्डी नू अगे तोरदा है। इतों तक जे लाइन ते कोई पशु आ जाए तो रेल की रफ्तार मठी करनी पैंदी है। यह सफ़र उस वेले होर भी रोमांचक हो जाता है जदों रेल अद्धा किलोमीटर लंबी सुरंग चो गुजरती है। यह रेल अज तक किसी भयानक हादसे का शिकार नहीं हुई। विरासतनामा च अज असीं तुहानूं सैर करवाई विश्व प्रसिद्ध भाखड़ा डैम दी। अगली बार किसी नवी थां ते नवें लोकां दे विच मुड़ रूबरू होवांगे। उदों तक मैनूं परमजीत सिंह नूं दिओ इजाजत। देश दुनिया दीआं वड्डीआं खबरां लई तुसीं इसे तरह बने रहो ABP सांझा दे नाल। धन्नवाद।